खड़ा हो जाओ वहाँ पे, बाहर निकल के गिराई, बाहर निकल खड़ा हो, वहाँ पे खड़ा हो, खड़े रहो। अब वहां से देखो इधर, सीधा सीधा खड़ा होकर। हाँ, इन लोग को जितना ही सुविधा है ना, तो घर से तकिया बिछौना लेके आए, तकिया बिछौना लेके मत या, रात भर जग करके इधर उधर करता है, यहाँ आके जमाई लेता है। तो जमाई लेगा, इधर उधर करे तो खड़ा कर देंगे। क्लास में एकदम टाइट रहो।